हेलो भाई जैसा मैंने आप जब मंडे बनाना पैच पोता हो गया पहाड़ उठाओ नहीं मैं ये ख़राब हो गया ये अब आलू आलू रोटी खा लो आलू चपची पानी वाला चपची पचाला वाला ना वो हो गया आलू ऊपर से उठा लो पानी वाला वो नहीं खाओ पानी वाला ये ख़राब है वो खा लो और तू रोटी खा लो बच और खराब पानी पी लो बच मैं खराब पानी ये इसमें नमक ला लो खराब पानी वाला जब अच्छा हो जाओ ये टी चल हो जाएगा नवाई तुआन में जाएगा नवाई तुआन में जाओ मैं पर्ची खराब होगा नवाई लो चो ये जा पा चो मैं पका ले नवाई वाला पाओ चारा खर मारे ओ पेटे बस पचा नहीं चटनी नहीं खाओ कुछ भी नहीं पर रोटी आलू पीरत नहीं डालू कुछ भी नहीं चाटा जब छीट है तब ये खराब नहीं तब ये टी चाप हो जाएगा ओ चाप पोटअप हो गया यहाँ पोटअप हो गया यहाँ पोटअप हो गया पूरा पानी हो गया चाहती दाम